दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल इमाम टेक में। मैं आपके साथ पिंटू एस राज। तो आज बहुत ही अमेजिंग ट्रिक पे बात करने वाले हैं कि अपने फ़ोन में वीडियो रिंगटोन कैसे सेट करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबाना ना भूले। तो चलिए अब हम अपना फ़ोन के होम स्क्रीन पे आ जाते हैं। तो ये रहा मेरा फ़ोन। तो चलिए हम इसको करने के लिए हमें एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगा। तो चलिए पहले हम वो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं। तो हम लोग को सिंपली जाना है प्ले स्टोर में। तो जैसे कि मेरा प्ले स्टोर ये रहा मेरा प्ले स्टोर। इसमें टाइप करना आपको VYNG और ये जो आपको फर्स्ट वाला दिखा है इस पर क्लिक करके इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। ये वाला को आप डाउनलोड कर लेना। मैं इसे डाउनलोड कर चुका हूँ। को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद इसको सिंपली ओपन करना है। तो चलिए इससे पहले हम ओपन करके देखते हैं। तो ये रहा हमारा। तो चलिए हम इसे ओपन करते हैं। तो देखिए कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस आ रहा है। यहाँ पे अपना लोगो और ये देखिए एक वीडियो दिखा रहा है। गेट स्टार्ट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद कुछ परमिशन मांगेगा। तो चलिए पहले इसको हम परमिशन दे देते हैं। तो ये इसको भी हम सेट कर देते हैं। हेलो हेलो हेलो। वीडियो ड्रा को भी हम सेट कर देते हैं। ये देखिए यहाँ से बैक चल जाना है। फिर ऑडियो को भी कर देते हैं हम। आपको प्ले स्टोर पर ढेर सारा एप्लीकेशन मिलेगा दोस्तों जिससे आप लगा सकते हैं, लेकिन वो आपका ऑडियो नहीं बजेगा, सिर्फ वीडियो चलेगा। लेकिन ये ऐसा एप्लीकेशन है जिससे आप ऑडियो और वीडियो दोनों चला सकते हैं। तो ऑल सेट कर देते हैं। तो ये देखिए अब मेरा नंबर से वेरीफाई होगा। तो चलिए हम अपना नंबर से इसको वेरीफाई कर लेते हैं। मेरा OTP आएगा एक। तो वेट करते हैं थोड़ा सा OTP आने का। अब ये देख सकते हैं मेरा OTP आ गया 91 और मेरा OTP है 916655 ये मेरा OTP है। चलिए इसे हम कंटिन्यू कर देते हैं। ये मेरा OTP वेरीफाई हो रहा है दोस्तों। इसमें आपको थोड़ा सा नेट का ज़रूरत पड़ेगा, लेकिन इसके बाद आपको अगली बार से नेट का नहीं, बिल्कुल ये ऑफलाइन होगा। तो चलिए देखिए मेरा वेरीफाइड हो चुका है। तो ये अब ओपन हो गया। तो जैसे कि देख सकते हैं ये मेरा अभी नेट ऑन है, इस वजह से ये कुछ इस तरह से दिखा रहा है। आप ऑफलाइन भी कर सकते हैं। तो ये पहले मेन रिंगटोन सेट करने के लिए कहेगा। तो चलिए पहले हम अपना कोई गैलरी में से ही ये देखिए हम इसे अब सेट कर देते हैं और ये मेन रिंगटोन सेट हो गया। ये वीडियो सेट और टेस्ट करके देखते हैं कुछ किस तरह से ये कॉल आएगा अब हमारा। तो ये देख सकते हैं आप, ये इस तरह से कॉल आएगा। आपको कॉल कट करना है तो आप इस सीधा स्वाइप कर दीजिए। ये कॉल कट गया। अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो डाउनलोड भी कर सकते हैं। और कमेंट में जरूर बताइए दोस्तों कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और लाइक शेयर जो भी करना है करिए। गुड बाय।